गिराएंगे नहीं आपको, ऐसे करके रखो। इस पे अपना माथा रख दो। गुड, आगे चले जाओ, आगे झुक जाओ, झुक जाओ, झुकते रहो, झुकते रहो, झुकते रहना, ठीक है। वेरी गुड। ऊपर देखो, ऊपर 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 ऊपर। ओवरऑल 10 में से 10 नंबर जी, है ना। ठीक है, थोड़ा एक्सरसाइज बताऊंगा, वो करिएगा। ये दर्द तो खत्म हो गया होगा जो इसमें था? इसमें नहीं है। लेफ्ट साइड पे? हाँ, इसमें नहीं। अब ठीक है उसमें दर्द? जी। दर्द नहीं आ रहा ना? झुकने में देखिए जरा, झुक के देखो, झुको झुको झुको, खड़े हो जाओ। झुक नहीं पा रहे थे सर। अब झुक पा रही हैं? हाँ। परफेक्ट है। फिर थोड़ा एक्सरसाइज करना, वर्जिश करना, मेंटेन रहेगा आगे से। जी।